नमस्कार दोस्तों, इंडिया जीके की इस सीरीज़ में आप सभी साथियों का स्वागत है। आज हम संविधान के बारे में जानेंगे, कैसे गठन हुआ, उसके अंदर क्या क्या एक्टिविटी हुई। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया था? ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? मानवेंद्र नाथ राय द्वारा। भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? कैबिनेट मिशन प्लान 1946। भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई थी? कैबिनेट मिशन योजना के तहत। पुनर्गठित संविधान सभा में देशी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? 70 थे दोस्तों। पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? वो थे 229। BR अम्बेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? पश्चिम बंगाल से। संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? ये थे दोस्तों हैदराबाद। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा जी ने। इस क्वेश्चन को दोस्तों इम्पोर्टेंट मान के चलना। संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 को। भारत का संविधान कब लागू हुआ था दोस्तों? 26 जनवरी 1950 को। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? BR अम्बेडकर जी को। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा जी ने। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? 22 जनवरी 1947 को। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया था? 22 जुलाई 1947 को। संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था? 284 सदस्य थे दोस्तों। भारतीय संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया था? संविधान सभा द्वारा। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस क्वेश्चन को भी दोस्तों नोट कर लेना। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? जवाहरलाल नेहरू जी ने। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए थे? सहमति और समायोजन के आधार पर। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? BR अम्बेडकर जी। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता दोस्तों। संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? ये 7 थी दोस्तों। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? BN राव जी को। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा जी। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा जी ने। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? दिल्ली के अंदर हुआ था। संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? संयुक्त प्रांत का। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था दोस्तों? प्रस्तावना पर। भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है और जो जनता के द्वारा निर्वाचित होता है दोस्तों। धर्मनिरपेक्ष का अर्थ क्या होता है? सभी धर्मों का महत्व स्वीकार करना। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है दोस्तों? प्रस्तावना को। ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता? चीन की क्रांति। 42वें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया? गुटनिरपेक्ष को। भारतीय संविधान ने
किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया गया है? लोकतांत्रिक गणतंत्र को। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया था? 26 नवंबर 1949 को दोस्तों संविधान बन के तैयार हो गया था। भारत की संप्रभुता किस में निहित है? भारत की जनता में। भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार हुआ था? 26 नवंबर 1949 को। किस वर्ष भारत एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातंत्र गणतंत्र बना था? 1950 के अंदर दोस्तों संविधान हमारा लागू हो गया था। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया था? वर्ष 1976 में किया गया था दोस्तों। विश्व का सबसे बड़ा लिखित व सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? ये है दोस्तों भारत का। भारत के संविधान में भारत को क्या माना गया है? राज्यों का यूनियन। भारत का संविधान किस प्रकार का है? कठोर, कम लचीला और अधिक। भारतीय संविधान के संदर्भ में क्या कहा जाता है? वकीलों का स्वर्ग। भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा है? भारत सरकार अधिनियम 1935 का। ये क्वेश्चन नंबर 46 पढ़ेंगे दोस्तों। 2 क्वेश्चन पहले रिपीट हो चुके हैं। भारतीय संविधान में कितने आर्टिकल्स हैं? 350 से अधिक आर्टिकल हैं दोस्तों। भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? ब्रिटिश की संसदात्मक प्रणाली है दोस्तों। संसद व्यवस्था है जो हमने ब्रिटेन से ली है दोस्तों। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सर्वोच्च है? संविधान। भारत के अंदर दोस्तों संविधान से बढ़ के किसी को कोई स्थान नहीं दिया गया है। भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित है? मूल अधिकार दोस्तों अमेरिका से लिए गए हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था किस देश से के संविधान से ली गई है? अमेरिका के। किस देश के संविधान से भारत की संघीय व्यवस्था प्रभावित नहीं है? दक्षिण अफ्रीका। भारत की संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से प्रभावित है? इंग्लैंड दोस्तों, पहले भी आ चुका है ये। भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया है? ये दोस्तों कनाडा से लिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में किस देश से ली गई है? अमेरिका। कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से दोस्तों। भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की अवधारणा किस संविधान से प्राप्त हुई है? ये दोस्तों आयरलैंड से हुई है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? रूस के संविधान से। मौलिक कर्तव्य दोस्तों रूस के संविधान से लिए गए हैं। भारतीय संविधान को कितने भागों में विभाजित किया गया है? 22 भाग हैं दोस्तों इसके अंदर। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? ये है दोस्तों भाग 20 में। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है? भाग 4 में। संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? भाग 4 के अंदर। संविधान के किस भाग में मूल अधिकार का उल्लेख मिलता है? भाग 3 के अंदर। भारतीय संविधान के किस भाग में नगरपालिकाओं से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? भाग 9 के अंदर और 9 क के अंदर। बिहार के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख दिया गया है? भाग 2। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? 12 अनुसूचियां दोस्तों। संविधान सभा की प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? स्टार्टिंग में दोस्तों केवल 8 ही अनुसूचियां संविधान के अंदर डाली गई हैं। संविधान के अनुच्छेद 312 में क्या वर्णित है? अखिल भारतीय सेवाओं के
बारे में। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 324 किससे संबंधित है? मुख्य निर्वाचन आयुक्त की शक्तियां और कार्य। दोस्तों इस क्वेश्चन आर्टिकल 324 इम्पोर्टेंट बनता है फिलहाल, क्योंकि अभी इलेक्शन का टाइम चल रहा है। आगामी परीक्षाओं में इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी। अनुच्छेद 343। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना, ये राजभाषा दिया, हिंदी को राजभाषा माना गया है दोस्तों, मातृभाषा अभी तक नहीं माना गया है, ये 343 के अंदर बताया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? ये आर्टिकल है दोस्तों 307। संसद को संविधान संशोधन का अधिकार किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 368 में। अनुच्छेद 370 किसी विशेष दर्जा प्रदान करता है जम्मू कश्मीर को। अनुच्छेद 356 का संबंध किससे है? राष्ट्रपति शासन से है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा राज्य द्वारा प्राथमिक शिक्षा को मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान है? अनुच्छेद 350 ए। भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? राज्यों के संघ के रूप में। आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित कब किया गया था? 1953 में। भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है? संसद को। किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने का अधिकार किसे प्राप्त है? संसद को। 500 से अधिक रजवाड़ों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी थे? दोस्तों ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में रखा गया था? 4 वर्गों में। वर्तमान समय में राज्यों की संख्या कितनी है? 29 है दोस्तों। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाया जा सकता है? यह अनुच्छेद 317 है। राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया था? 1956 में। भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया 29वां राज्य कौन सा था? तेलंगाना दोस्तों लास्ट में बना है। सिक्किम भारत का 22वां राज्य किस संशोधन द्वारा बनाया गया था? 36वें संशोधन द्वारा। संविधान लागू होने के पश्चात कौन सा भारतीय संघ का एक आरक्षित राज्य था? ये सिक्किम था दोस्तों। किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया था? 1961 में दोस्तों। गोवा 1961 में पुर्तगालियों से आज़ाद होने के बाद भारत का हिस्सा बना था। भारतीय राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? 1956 में। भारतीय संविधान में किस प्रकार की नागरिकता प्रदान की जाती है? एकल नागरिकता। भारत की नागरिकता किस प्रकार प्राप्त की जा सकती है? वंशानुक्रम से और जन्म से। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में 9वीं अनुसूची जोड़ी गई थी? पहले संशोधन द्वारा दोस्तों। पहले 8 अनुसूची थी, 9वीं बाद में डाली गई है। वर्तमान में 12 अनुसूची है। संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन से। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध किससे? शपथ तथा प्रतिज्ञान से है दोस्तों। भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची का संबंध किससे है? भाषाओं से है। किस राज्य के आरक्षण विधेयक को 9वीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तमिलनाडु को। दल बदल के आधार पर
निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? ये दोस्तों 10वीं अनुसूची में है। संविधान की 6ठी अनुसूची किस राज्य में लागू नहीं होती? मणिपुर के अंदर। संविधान के अनुच्छेद 1 में भारत को क्या कहा गया है? राज्यों का संघ। 42वीं संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? अनुच्छेद 55A। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद 108। जो ज्वाइंट सेशन होता है दोस्तों संसद का, वो अनुच्छेद 108 के तहत होता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? अनुच्छेद 55A। ये कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे दोस्तों जो संविधान से रिलेटेड थे। आप सभी साथियों ने वीडियो यहाँ तक देखा, आप सभी साथियों का धन्यवाद। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लो, और अगर आपके साथी भी तैयारी करते हैं तो इस वीडियो को उनके साथ भी ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।